नमस्कार दोस्तों, आज मैं बनाने वाली हूँ धनिया पत्ती की सब्जी। सही सुना, जो हर सब्जियों की शान है, जान है, उसकी सब्जी, जिसके बगैर हर सब्जी अधूरी है, उसकी सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है। बस कुछ बेसिक मसाले, टमाटर और धनिया पत्ती। इसमें थोड़ा सा हींग का पानी लगाओ। जब ये पक जाए तो इसमें बेसन लगाओ। 10-1 मिनट इसमें भाप दो। तैयार है आपकी धनिया पत्ती की गरम गरम सब्जी। एंजॉय।